हाय गाइज, एक बार फिर से आप लोगों के लिए लाए हैं भारतीय रेलवे माल गोदाम के श्रमिक संघ के न्यूज़ अपडेट। तो दोस्तों, ये बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है। प्लीज़ इस वीडियो को पूरा देखिएगा और अगर वीडियो को अच्छा लगे तो लाइक, सब्सक्राइब और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। थैंक यू। आप देखिए क्या है जानकारी। देखिए, ये भारतीय रेलवे माल गोदाम श्रमिक संघ के ऑफिशियल वेबसाइट है, जिसमें दिया हुआ है एक महत्वपूर्ण सूचना। माल गोदाम के श्रमिकों को QR कोड युक्त परिचय पत्र जारी किया जा रहा है। मतलब कि QR कोड जारी किया जा रहा है। दिनांक 12/2/2020 से निम्नलिखित जोन का परिचय पत्र बनाने की प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। मतलब कि आपको दिनांक 12/2/2020 से मतलब कि हो गई है, उसी समय से मतलब कि आप लोगों को परिचय पत्र जारी किया जा रहा है। कृपया आप अब हम नीचे पढ़ते हैं, देखते हैं नीचे में क्या हुआ। अन्य जोन के परिचय पत्र जारी करने की जानकारी वेबसाइट पब्लिश की जाएगी। जिस श्रमिक के प्रोफाइल में त्रुटि हो या प्रोफाइल ID निर्गत नहीं हुआ हो तो वैसे श्रमिक निबंधित कार्यालय या संगठन के पदाधिकारी से अविलंब संपर्क करें। अगर किसी भी श्रमिक संघ के लोगों में अगर प्रोफाइल ID में कुछ भी त्रुटि हो तो वो मतलब कि अपने संपर्की संगठन पदाधिकारी से संपर्क करके उसको ठीक करा सकते हैं। वैसे श्रमिक जिनका QR कोड युक्त परिचय पत्र नहीं बन पाएगा, वैसे श्रमिक संगठन का सदस्य नहीं रह जाएंगे और रेल सरकार द्वारा संगठन के सदस्य को जो सुविधाएं निर्गत की जाएगी उस पर उनका अधिकार नहीं रह जाएगा। तो देखते हैं नीचे में क्या दिया हुआ है। भारतीय रेलवे माल गोदाम भारत सरकार का सबसे बड़ा और अति महत्वपूर्ण राजस्व स्रोत भारतीय रेल मंत्रालय है। भारतीय रेलवे आमदनी का मुख्य स्रोत यात्री किराया और माल भाड़ा है। अनुमानतः रेलवे को ₹1 में 29 पैसे यात्री किराए से 63 पैसे माल भाड़े तथा 8 पैसे अन्य मद से मिलता है। माल भाड़े से इतनी अच्छी आमदनी के बावजूद भारत सरकार रेलवे ट्रैक या कारखानों के तहत कार्यरत श्रमिकों को उचित सुविधाएं नहीं दे रही है। तो दोस्तों, आप लोगों ने देखा कि मतलब कि आप लोगों को ID अगर परिचय पत्र में कोई भी त्रुटि हो तो आप मतलब कि अपने संगठन से जाकर ठीक करा सकते हैं, जो जिसका डेट है 12/2/2020 से। और QR कोड युक्त भी मतलब कि आप लोगों को अवेलेबल किया जा रहा है और मिल रहा है। प्लीज़ आप लोग इन महत्वपूर्ण सूचना को ज़रूर शेयर कीजिएगा। धन्यवाद। अगर यह वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि मैं ऐसे वीडियो आप लोगों को अपडेट करता रहता हूँ। और जो भी आपके मन में है अथवा किसी भी प्रकार का प्रश्न है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। मैं उसका ज़रूर उत्तर देने का प्रयास करूँगा। धन्यवाद।